एनिमल्स को खिलाने के लिए आजकल फैक्ट्री में ऐसा घास उगाया जा रहा है जो नेचुरल घास से भी ज्यादा हेल्थी है, और ये घास उगाने में बस 7 दिन लगते हैं। दरअसल इन घास को उगाने के लिए सबसे पहले लगभग 50 केजी बार्ली सीड्स को एक रात के लिए पानी में भिगो कर रखा जाता है। उसके बाद उसको एक कंटेनर में निकालकर एसिड ट्रे में फैलाकर उस पर स्प्रे कर दिया जाता है, और इन ट्रेस का क्लाइमेट ऐसे डिजिटली कंट्रोल किया जाता है, पानी, लाइट, हवा, टेम्परेचर, सब कुछ, जिसके 2 दिन बाद सीड्स कुछ ऐसे दिखने लगते हैं और 5-6 दिन बाद ऐसे दिखने लगते हैं, और 7वें दिन इनको ऐसे निकालकर एनिमल्स को दे दिया जाता है जो बिल्कुल मजे में इनको खाते हैं।